आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। बजे रात के 11:30 और बहुत जोरों का बारिश और हम फिर मिल गए हैं दोबारा। वाह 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 वाह। ये तुम्हारा मर्जी का वीडियो है। मुझे पता नहीं कि आप लोगों को पसंद आएगा कि नहीं आएगा, आशा करते हैं कि आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि ये बहुत रिलेटेबल वीडियो है, बहुत ही रिलेटेबल वीडियो है। ठीक है, अभी बजे जो लोग बहुत सोना पसंद करते हैं उसका बहुत पसंद आएगा ये हम लोगों की तरह। तो चलो बनाओ बनाओ करो। वीडियो शुरू करो। रात के 11:30 बजे यानी कि नींद आने का टाइम हो रहा है। ठीक है, और जब हम लोगों को नींद आता है तो नींद आने से पहले हम लोगों का जेस्चर जैसे रहते हैं, मतलब हम कैसे करते हैं उसका मुझे नाम अभी याद तो नहीं आ रहा है। अगर आपको इसका नाम पता है तो मुझे प्लीज कमेंट्स में जरूर बताना। ठीक है, बंगाली में बोलते हैं हाई ओठा। हाई ओठा चैलेंज बोलती है। हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है वो अरे पहले बात कर या फिर हाई उठा पहले। हाँ, जो मैं बोल रही थी कि मतलब तुमको खाना हो गया, आप लोग खाना खा लिए, अभी आप लोग क्या खा रहे हो? मतलब अभी आप लोग क्या कर रहे हो? हाँ, तो बहुत ही अच्छा था, बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा तो था। पता नहीं मैंने छोटा सा वीडियो था लेकिन बहुत अच्छा था। तो पता नहीं मैं कितना अच्छा कर पाई नहीं कर पाई। अगर आप लोगों को मेरा ये नया चैलेंज, मेरा आइडिया अच्छा लगा तो ऐसे ही वीडियो के ऊपर कुछ ना कुछ आपका भी नया कुछ तरकीब मुझे दीजिए ताकि मुझे भी वो करने में मज़ा आए। मुझे करने में बहुत मज़ा आया लेकिन मेरा गाल बहुत दुख गया, बहुत दर्द हो रहा है। इतना बड़ा बड़ा मैंने तो अंगड़ाई तो मैंने आज तक नहीं ली है, मतलब ऐसा मतलब जितने मैंने कैमरे के सामने किया था बहुत गाल दर्द कर रहा है। तो आज की ये वीडियो यहीं तक का था, यहीं तक था सफर अपना, मुझे ही लौट के आना। कभी आपके दिमाग में नया तरकीब आए तो कमेंट में लिख देना, लिख देना। वाह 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 वाह। आपको मैं भूल जाऊंगी ये बातें दिल में ना लाना। कभी कोई नया चैलेंज याद आए तो मुझे जरूर ये बताना। अभी वक्त हो गया बहुत, मुझे अब सोने जाना। वाह वाह। चलिए बाय बाय, गुड नाइट, लव यू ऑल।